अब आप देख सकते हो टेस्ट ट्यूब में मेरे पास जिंक ग्रैन्यूल्स हैं और आपको पता ही है मेटल प्लस एसिड गिव्स यू सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। तो जैसे ही मैं इसमें HCl एसिड डालूंगा इसमें हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होना चालू हो जाएगी, राइट। तो अभी हम ये है मेरे पास HCl और इसमें HCl डालते ही इसमें हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी। तो आप ये देख सकते हैं मैंने हाइड्रोजन गैस डालना इसमें चालू कर दिया। आप ये जो वाइट गैस देख रहे हैं इसमें जो निकल रही है ये हाइड्रोजन गैस है और इसकी खासियत ये है कलरलेस, सोडियमलेस, टेस्टलेस है, हाईली इन्फ्लेमेबल है और जैसे ही कोई बर्निंग ऑब्जेक्ट इसके पास लाया जाता है तो ये पॉप साउंड प्रोड्यूस करती है। ये देखिए, तो यही है वो पॉप साउंड जिसकी बात किताबों में की जाती है। यू कैन